बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम अकरम। आप देख रहे हैं हादी बाइक रिपेयरिंग। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि CG125 की टैंकी कंपाउंड पॉलिश कैसे की जाती है और इसके लिए कौन कौन से सामान और कौन कौन से औज़ार, कौन कौन सी मशीनें इस्तेमाल होती हैं, मुकम्मल तफसील से बताऊंगा। तो दोस्तों, आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है बगैर स्किप किए। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें।